कैसे हो आप सब लोग? मैं काफ़ी अच्छा हूँ सर। आप सब लोग कैसे हो? ऐसे मैं जा रहा हूँ अपनी बाइक की सर्विस कराने एजेंसी पे, और ये रही मेरी बाइक, इसी करानी है सर्विस मेरे को। इसमें थोड़ी सी सर्विस पे आ चुकी है गाइस, आपको दिखाते हैं चल चुकी कितना है। कैसे 5000 चलने वाली है लगभग, इसकी सर्विस 5000 पे थी। तो खाली आज वो पूरा फुल डे हो गया जिसने इसकी सर्विस है गाइस। तो हम लोग जा रहे हैं इसकी सर्विस कराने। आपको मैं दिखाता हूँ कितनी ज़्यादा चल चुकी है। आप लोग देख सकते हो ये चल चुकी है 4702 किलोमीटर। भाई 4702 किलोमीटर चल चुकी है। आप लोग ये देख सकते हो किलोमीटर, और फर्स्ट सेकंड भी इधर शो करता है कितनी ज़्यादा चलाई हुई है। तो हम अब इसकी कराएंगे सर्विस। हेलो गाइस, देख सकते हो आप लोग इस बाइक का एक्सीडेंट हुआ था, कितनी खतरनाक बुरी तरीके से अब इसकी दोबारा रिपेयरिंग कर रहे हैं ये लोग। हम लोग आए थे एजेंसी पे R15 अपनी सर्विस कराने बाइक की। हमारी बाइक सर्विस होने आ चुकी थी। और यहाँ पर इसका काफ़ी सारा मतलब खोला भी इन लोगों ने, काफ़ी इंजन ऑयल निकाल रहे हैं नीचे से ये लोग। और इसके बाद ये फ़िल्टर एक्सचेंज करते हैं या नहीं करते मुझे पता नहीं लगा इसके बारे में कुछ खास। अभी इन्होंने मेरी बाइक के ऊपर उन्होंने थोड़ा बाइक का तेल निकाला हुआ, अभी न्यू तेल डालेंगे इसके अंदर। ये आप लोग देख सकते हो बाइक पे एजेंसी पे गाइस सर्विस करानी चाहिए बाइक। मेरा बिल तो बहुत बड़ा इन्होंने बिठा दिया बाइक, पता नहीं इसके बारे में। अब ये देखो साइड का आपको दिखाते हैं हम। सीट कवर खुलवाया था मैंने, इसकी आवाज़ करता था ये पता नहीं किस चीज़ की, तो हमने इसका सीट कवर खुलवा के इसको चेक कराया अच्छे से। अभी फ़िलहाल आवाज़ नहीं कर रही है बाइक, और काफ़ी अच्छी बाइक है ये। और आप लोग देख रहे हो इसका फ़िल्टर एक्सचेंज कर रहे हैं या क्या कर रहे हैं। अब ये चेन टाइट करने जा रहे हैं इसकी गाइस। ये आ चुके हैं चेन टाइट करने। ये चेन टाइट करने का पता नहीं क्या करते हैं, ऐसा कुछ इसमें खास आता नहीं हमें। अभी इन्होंने एक छोटा सा नेट टाइट किया है। वैसे इस नेट टाइट करने का भी लोग पैसा लेते हैं अपना पूरा एजेंसी पे, फुल वसूल होता है इनका पैसा।